क्या यार, ये चंपा रोज रोज मुझसे कपड़े धुलवाती है। अबे ये तो झंडू है और ये मुझे कपड़े धोता हुआ दिखेगा तो मेरा मजाक उड़ाएगा। मुझे कुछ करना होगा। चंपा देखो ना, ये 10 का सिक्का तुम्हारा है क्या? क्या 10 का सिक्का? इसी जेब में है ना? अबे ये तो मेरा ही है। अरे क्या झंडू भाई, सब बढ़िया? कहाँ जा रहे हो? अरे किधर भी नहीं, मैं तो बस अपने घर जा रहा था। हाँ हाँ जाओ जाओ। ये चश्मे से कपड़े धोने के लिए आ जा। हाँ हाँ चंपा आता हूँ।